अगर हमारा बच्चा किसी भी रीज़न से या बहुत कोशिश करने के बाद भी डकार नहीं ले रहा है तो क्या ये चिंता करने की बात है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखो, मेन चीज़ है कि हमें उन एयर बबल्स को उनकी बॉडी से बाहर निकालना है, उनके पेट से बाहर निकालना है। अगर बच्चा बर्प आउट नहीं कर रहा है, वो डकार नहीं ले रहा है, तो बच्चे की बॉडी कोई ना कोई और तरीका उस एयर बबल को पेट से बाहर निकालने का ढूंढ लेगी। अगर बच्चा गैस भी पास नहीं कर रहा है, बर्प आउट भी नहीं कर रहा है, देन इट्स टाइम टू सी अ डॉक्टर, क्योंकि उन एयर बबल्स का पेट से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। अगर वो एयर बबल्स पेट से बाहर नहीं निकलेंगे तो बेबी रेस्टलेस रहेगा, बेबी के पेट में दर्द रहेगा। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, बेबी का फूड जो है वो डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। अगर बेबी का फूड डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा तो बेबी ग्रो ही नहीं करेगा।